पापा रुको, आप क्या कर रहे हैं? मेरी की पेंटिंग क्यों काट रहे हैं? आपको पता है ना, कल स्कूल में पेंटिंग प्रतियोगिता है। जो जीतेगा उसे $1000 मिलेंगे। मैंने पूरी रात जाग कर ये बनाई ताकि हम मम्मी के इलाज के लिए पैसे जुटा सकें। लेकिन आप तो इसे खराब कर रहे हैं। नहीं बेटा, मैं इसे खराब नहीं कर रहा, बस इन लकड़ी के किनारों को थोड़ा काट रहा हूँ ताकि तुम्हारी की पेंटिंग और भी सुंदर दिखे। इससे तुम्हारे जीतने के चांस बढ़ जाएंगे। वाह पापा, आप तो सबसे अच्छे हैं। मुझे लगा आप इसे बिगाड़ रहे हैं। लेकिन पापा, आप रोज YouTube के लिए मेहनत करते हैं और लोग फिर भी सब्सक्राइब नहीं करते। तुम सही कहती हो बेटा, लेकिन मुझे भरोसा है कि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो इसे लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट्स में छोड़ेंगे। और देखो, अब तुम्हारी की पेंटिंग बिल्कुल परफेक्ट है। वाह पापा, अब तो ये पहले से भी